औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, मैं आज आप सबकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हुआ हूँ एक नए वजीफ़े के साथ, जो कि खांसी का वजीफ़ा है। दोस्तों, जैसा कि आप तमाम लोग जानते हैं कि खांसी का मर्ज़ एक ऐसा मर्ज़ है जो अक्सर औक़ात पर हर उम्र के लोगों को अपना शिकार बनाता है और ये मर्ज़ मरीज़ के लिए ख़ासा तकलीफ़देह होता है। इस मर्ज़ से निजात हासिल करने के लिए मरीज़ तरह तरह के इलाज करता है, मगर इस मर्ज़ से निजात पाने के लिए इसे ख़ासा तवील इंतज़ार करना पड़ता है और अच्छे खासे पैसे भी खर्च करने पड़ते हैं। मगर ये मर्ज़ फिर भी इतनी आसानी से पीछा नहीं छोड़ता, फिर मरीज़ मायूसी का शिकार हो जाता है। इसलिए हम आए हैं एक नए वजीफ़े लेके आपकी तरफ। वजीफ़ा जानने से पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए करम पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही घंटी के बटन को भी दबाएं, ताकि आप तमाम दोस्तों को मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। वीडियो देखने के बाद अगर अच्छी लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा और वजीफ़े के इस्तेमाल के बाद फ़ायदा हासिल करके कमेंट में अपनी राय का इज़हार ज़रूर करिएगा। चलिए, अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको वजीफ़े के बारे में। ये एक छोटा सा अमल है, निहायत ही आसान। आपने बस अल्लाह ताला के 99 सफ़ाती नामों में से एक नाम या मुतकब्बिरो 21 मरतबा पढ़ना है और इसे पानी पर दम करके मरीज़ को पिलाना है। ध्यान रहे कि अमल करते वक्त आप पाक हालत में हों या बावज़ू हों, क्योंकि अल्लाह पाक हैं और पाकी को पसंद फरमाते हैं। बस आप सच्चे दिल से सच्ची नीयत के साथ ये अमल कर लें, सिर्फ़ एक बार, आपको दोबारा इंशाअल्लाह ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे आने वाली नेक्स्ट नई वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।